Welcome back to V Plus U Academy channel. My name is Ashishkar. In the previous class, we have seen the topic from the deflection of beam and its top PYQs that is usually asked in the IAS exam and GATE exam. Today, we are going to cover topic mainly from the transformation of stress and strain. From this topic, in the ESC point of view, around 2 to 5 questions asked every year. And those questions are of repetitive in nature. And from seeing that, I will ask you same questions which is asked in the previous year. And we are trying to cover all those questions that is helpful in our preparation. So starting with the transformation of stress and strain diagram. Our today's topic is transformation of stress and strain. Transformation of stress and strain. Try to understand transformation. What does transformation suggest? यदि chapter का nomenclature हम पढ़ें, तो आपको transformation से क्या पता चलता है? Basically, transformation suggests same way as of we suggest in the forces. मतलब फोर्सेज में जैसे इफ यू हैव दिस फोर्स एफ एक्स लेट्स से एफ वन फोर्स नाउ इफ यू टेक इट्स एक्स कंपोनेंट एंड इट्स वाई कंपोनेंट देन दीज आर इट्स कंपोनेंट एफ वन एक्स विल बी एफ वन कोस थीटा एंड एफ वन वाई विल बी एफ वन साइन थीटा इन सिमिलर मैनर इफ वी हैव टू डू द ट्रांसफॉर्म द और डिवाइड the stress in the components, then we use transformation of stress and strain. Transformation meaning, it is the process of obtaining stresses on, is a process of obtaining stresses on inclined plane, stresses on inclined plane by using stresses known from perpendicular planes. Transformation का मतलब क्या है? आपके पास inclined plane पे stresses निकालने हैं inclined plane पे by knowing from the two perpendicular stresses that we have known. मतलब क्या है? If you know stresses in, if you know these values, that is tau xy, if this is sigma x or this is sigma y, because of x direction and y direction, then with the help of these, we will try to find out stresses in the other plane, like say theta direction, then we can, if this is tau x dash and this is sigma x dash y dash, then we can calculate using transformation. So transformation का basic मतलब यही होता है और हमें question जो मिलते हैं इस chapter से वो basically यही मिलते हैं how to calculate this transformation. We have given this value, हमें ये value given रहती है sigma x sigma y tau xy and the value of theta. You have to calculate the stresses on inclined plane. The reason why we are calculating stresses on inclined plane, it is to obtain the principal stress. ये question पूछा गया आपसे. Stresses inclined plane पे क्यों निकालते हैं? We इसलिए निकालते हैं ताकि हमें maximum stress की value पता चले. हम इसलिए नहीं निकालते. Normal stress निकालना है. इस चीज के लिए हम stresses नहीं निकालते या फिर shear stress निकालना है. जिसे हम टेंजेंशियल स्ट्रेस भी बोलते हैं टेंजेंशियल स्ट्रेस तो हम ना ही ये निकालते ऑन इंक्लाइंड प्लेन वी ट्राई टू एक्चुअली कैलकुलेट प्रिंसिपल स्ट्रेस यदि फंडामेंटली बात करोगे आप प्रिंसिपल स्ट्रेस इसलिए निकालते हैं क्योंकि प्रिंसिपल स्ट्रेस आपका मैक्सिमम स्ट्रेस होता है तो
किसी भी स्ट्रक्चर की या किसी भी कंपोनेंट की आप यदि स्ट्रेंथ निकालोगे तो उसको कंपेयर करोगे आप प्रिंसिपल स्ट्रेस से, ताकि आप उसकी स्ट्रेंथ के बारे में कुछ बोल सको। इंक्लाइंड सरफेस पे स्ट्रेस निकालते हैं तो निकालने के लिए प्रिंसिपल स्ट्रेस। तो ये तो हमारा बेसिक पार्ट था इसका। तो इसके लिए आपको ये फॉर्मूला पता होना चाहिए। यदि आप प्रिंसिपल स्ट्रेस इंक्लाइंड प्लेन पे स्ट्रेस निकालते हो, योर सिग्मा एक्स डैश फॉर्मूला विल बी सिग्मा एक्स प्लस सिग्मा वाई बाई टू प्लस सिग्मा एक्स माइनस सिग्मा वाई बाई टू कोस टू थीटा प्लस प्लस टाओ एक्स वाई प्लस टाओ एक्स वाई साइन टू थीटा प्लस टाओ एक्स वाई साइन टू थीटा। तो ये आपका बेसिक फॉर्मूला यहाँ से सिग्मा एक्स डैश का होता है, और सिमिलरली टाओ एक्स डैश वाई डैश का भी, माइनस सिग्मा एक्स माइनस सिग्मा वाई बाई टू साइन टू थीटा प्लस टाओ एक्स वाई कोस टू थीटा। तो ये बेसिक दो फॉर्मूले होते हैं जो आपको हर टाइम याद होने चाहिए टू डू द कैलकुलेशन ऑन इंक्लाइंड प्लेन, यदि आपको इंक्लाइंड प्लेन पे कैलकुलेशन करनी है तो। और इसके अंदर साइन कन्वेंशन जो यूज करते हैं हम, साइन कन्वेंशन जो यूज करते हैं, आपका जो टेंजेंशियल स्ट्रेस होता है, जो आपका टेंजेंशियल स्ट्रेस है वो पॉजिटिव लेते हैं हम, और जो आपके पास शियर स्ट्रेस की वैल्यू है, शियर स्ट्रेस इन एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन, क्या मतलब हुआ, यदि ये आपके पास कंपोनेंट है और ये सिग्मा एक्स वैल्यू है और ये सिग्मा वाई वैल्यू है, ये शियर स्ट्रेस है आपका टाओ एक्स वाई। टाओ एक्स वाई क्यों बोलते हैं इसको, इसलिए बोलते हैं एक्स प्लेन, दिस इज अवर प्लेन, हम किस प्लेन में है, एक्स प्लेन में है, एक्स इक्वल टू टू एक्स इक्वल टू थ्री एंड वाई डायरेक्शन, वाई डायरेक्शन हम पॉइंट आउट कर रहे हैं वाई डायरेक्शन को, तो इसको टाओ एक्स वाई इसलिए हम बोलते हैं। तो टाओ एक्स वाई इन एनालिटिकल मेथड ये जो फॉर्मूला वैलिड है आपका, ये जो फॉर्मूला वैलिड है वो कन्वेंशन है इसकी, साइन कन्वेंशन। उस केस में सिग्मा एक्स जो आपका टेंसाइल यदि है, इफ इट टेंसाइल नेचर इट इज पॉजिटिव, अदरवाइज इफ कॉम्प्रेसिव इट इज नेगेटिव, इट इज नेगेटिव इन केस ऑफ कॉम्प्रेसिव स्ट्रेस। सिमिलरली इन केस ऑफ शियर स्ट्रेस, इन केस ऑफ शियर स्ट्रेस, इफ शियर स्ट्रेस इज एंटी क्लॉकवाइज देन इट इज पॉजिटिव, अदरवाइज क्लॉकवाइज डायरेक्शन इट इज नेगेटिव। शियर स्ट्रेस इन मतलब क्या हुआ, इफ यू वांट टू फाइंड आउट द कोऑर्डिनेट ऑफ दिस पॉइंट, इफ यू वांट टू फाइंड आउट द कोऑर्डिनेट ऑफ दिस पॉइंट दैट विल बी सिग्मा एक्स एंड टाउ एक्स वाई। सिमिलरली कोऑर्डिनेट ऑफ दिस पॉइंट विल बी सिग्मा वाई माइनस टाउ एक्स वाई माइनस टाउ एक्स वाई। तो ये था आपका एनालिटिकल मेथड के लिए, एनालिटिकल मेथड के लिए। और थीटा आपका, और थीटा कन्वेंशन इज इन एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन इट इज टेकन एज पॉजिटिव, इट इज टेकन एज पॉजिटिव। यदि आपको मान लिया इस स्ट्रेस पे ये कोई प्लेन है जिसका एंगल थीटा है, जिसके ऊपर आपको स्ट्रेस निकालना है, तो इसका नॉर्मल स्ट्रेस क्या होगा, ये होगा सिग्मा एक्स डैश। तो आपको रोटेशन क्या हुआ, थीटा, थीटा का रोटेशन हुआ अमंग द नॉर्मल स्ट्रेस, क्योंकि आपके जो प्रिंसिपल प्लेन्स हैं, ये जैसे प्लेन है आपका और ये प्लेन है, यदि ये एंगल थीटा बनाते हैं आप इनसाइड, तो विद द प्रॉपर्टी ऑफ परपेंडिकुलर प्लेन्स वी कैन से दीज आर ऑल्सो मेकिंग एन एंगल ऑफ थीटा, जिससे आप बोल सकते हो कि ये आपका एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में आपको इंक्लाइंड सरफेस के ऊपर स्ट्रेस निकालना है, तो वहां पर आप पॉजिटिव वैल्यू पुट करोगे, इसके अंदर थीटा की वैल्यू पॉजिटिव आप यूज करोगे। तो ये था हमारे पास फर्स्ट मेथड ऑफ कैलकुलेशन ऑफ स्ट्रेसेस ऑन इंक्लाइंड प्लेन। ये मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ बिफोर टेलिंग क्वेश्चन कि यही सब यूज करेंगे आज हम, जब हम अपने क्वेश्चंस देखेंगे। सो बेसिकली इफ यू नो दीज थिंग्स देन इट विल बी वेरी इजी फॉर यू टू सॉल्व ऑल दोज क्वेश्चन। एंड सेकेंड मेथड इज वेरी फेमस मेथड, दैट इज मोर्स मेथड। मोर्स मेथड विद द हेल्प ऑफ मोर सर्कल वी कैन फाइंड आउट स्ट्रेसेस ऑन इंक्लाइंड प्लेन, विद द हेल्प ऑफ मोर सर्कल वी कैन फाइंड द स्ट्रेसेस ऑन इंक्लाइंड प्लेन। स्ट्रेसेस और स्ट्रेन,
we can calculate both, because stress and strain are similar in nature. These both are tensor. हम इनको टेंसर बोलते हैं ना कि वेक्टर. ऐसा क्यों है? क्योंकि वेक्टर फॉलो करता है पैरेललोग्राम लॉ ऑफ एडिशन. मतलब इफ यू हैव दिस, इफ यू हैव वेक्टर ए हेयर, वेक्टर बी हेयर एंड वेक्टर सी इज दिस एंड एंगल बिटवीन वेक्टर ए एंड बी इज थीटा, देन सी वेक्टर इज द रिजल्टेंट वेक्टर, सी वेक्टर इज द रिजल्टेंट वेक्टर एंड दिस फॉलोज द पैरेललोग्राम लॉ. बट in case of stress and strain this thing doesn't happen and we do not use parallelogram law of vector addition, and that's why it is not a vector but a tensor. Similarly, inertia is also a tensor. Inertia is also a tensor. Usme bhi yadi aapko stress inertia nikalna hai on the inclined plane, you can use Mohr circle or analytical method. So if we see Mohr circle, in Mohr circle if you have this stress block, if I show you, let us see our 3D stress block here, so you understand why we are taken it on the only xy plane. If this is cube, now in this cube, If I show you all stress condition, if this is our x axis, this is y axis, and this is y axis, and this is z axis, then this stress will be tau xy, and this will be tau times plane aapka kaun sa hai, x plane z direction. Similarly, if now you show here normal stress, this will be our sigma x. Here we have tau y plane x direction, tau y plane z direction, and if I want to show the normal stress here, sigma y. Similarly, in the front plane this is tau z plane y direction in the upward side, and if I show you in this direction, that will be tau z plane x direction, क्योंकि plane आपका z है और आप x direction को show कर रहे हो. And if I show you normal stress here, that is sigma z. आप इसको tau z z लिख सकते हो या फिर sigma z आप directly इसको लिख सकते हो. तो ये था आपका general stress condition. But हम फ्रॉम जनरल स्ट्रेस कंडीशन से 2D स्ट्रेस कंडीशन लेते हैं. 2D स्ट्रेस कंडीशन मतलब क्या हुआ उसमें? उसका मतलब हुआ आपको स्ट्रेस जो है आपको खाली दो ही डायरेक्शन में है, दैट इज सिग्मा एक्स एंड सिग्मा वाई, एंड ड्यू टू विच वी हैव टाउ एक्स वाई. इसका मतलब हुआ आपके पास टाउ वाई इक्वल टू टाउ जेड इक्वल टू जीरो. ये आपका 2D स्ट्रेस कंडीशन होता है. मतलब आप एक प्लेट कंसिडर करके एज्यूम करके चल सकते हो, जिसकी हेल्प से आप ये सब चीजें निकाल सकते हो. मतलब आप सिग्मा एक्स आप जब सोल्व करोगे फर्दर, तो वहां से आपको ये वैल्यू मिलेगी 2D स्ट्रेस कंडीशन के अंदर. अब बात करते हैं तो ये होती है हमारी प्लेन स्ट्रेस कंडीशन, और ये था हमारे पास जनरल स्ट्रेस कंडीशन. आई होप ये चीजें आपको पता होगी, इसलिए मैं इसको डिटेल में कवर नहीं कर रहा हूं, हम डायरेक्टली क्वेश्चंस में देखेंगे. सिमिलरली आपके पास प्लेन स्ट्रेन कंडीशन भी होती है 2D में, जिसमें आपको एप्सिलॉन एक्स, एप्सिलॉन वाई और गामा एक्स वाई मिलता है. मतलब आपके पास एप्सिलॉन वाई और एप्सिलॉन एक्स और गामा एक्स वाई मिलता है, बट वहां पे आपको जो दूसरी वैल्यूज है वो जीरो मिलेगी, दैट इज एप्सिलॉन जेड इक्वल टू जीरो, गामा जेड जो वैल्यूज होंगी. अदर देन दीज थ्री वैल्यूज वी विल गेट ऑल अदर वैल्यूज इक्वल टू जीरो, सिमिलरली इन द स्ट्रेन ऑल्सो. सो बट प्लेन स्ट्रेस कंडीशन इज नॉट इक्वल टू प्लेन स्ट्रेस कंडीशन और प्लेन स्ट्रेन कंडीशन सेम नहीं होती.
मतलब क्या है, आपको यदि प्लेन स्ट्रेस कंडीशन है तो इसको यदि मैं रिप्रेजेंट करूं, इसको रिप्रेजेंट करते हैं ऐसे, इसको आप ऐसे रिप्रेजेंट कर सकते हैं। जैसे आपको ये मिल जाता है टाउ एक्स प्लेन वाई डायरेक्शन, वाई प्लेन एक्स डायरेक्शन, एंड हेयर वी हैव नॉर्मल स्ट्रेस सिग्मा एक्स, एंड हेयर वी हैव नॉर्मल स्ट्रेस सिग्मा वाई। सिमिलरली इन दिस प्लेन, सिमिलरली इन दिस प्लेन, एंड सिमिलरली इन दिस प्लेन। नाउ यू कैन रिप्रेजेंट हेयर टाउ टाउ एक्स डायरेक्शन एंड हेयर टाउ वाई डायरेक्शन। तो ये आपका प्लेन स्ट्रेस कंडीशन है। तो लेकिन इसमें यदि आप सोल्व करोगे तो आपको इसमें स्ट्रेन एक्स डायरेक्शन में भी मिलेगा, वाई डायरेक्शन में भी मिलेगा, और जेड डायरेक्शन में भी मिलेगा। तो आपको प्लेन स्ट्रेस और प्लेन स्ट्रेन कंडीशन आप इक्वल नहीं बोल सकते वहां पे, क्योंकि आपको स्ट्रेन जेड डायरेक्शन में भी अवेलेबल होगा। तो ये डिफरेंस है बिटवीन द प्लेन स्ट्रेस एंड प्लेन स्ट्रेन कंडीशन। इसका हम जब क्वेश्चन कवर करेंगे तो अब आपको और ज्यादा क्लैरिटी आएगी। तो ये था हमारा, हम बात करते हैं अब मोर सर्कल की। मोर सर्कल से कैसे हम ट्रांसफॉर्मेशन कर सकते हैं, तो ये हमारा 2D डायग्राम है, इसी को ही हम फर्दर ऐसे रिप्रेजेंट कर सकते हैं। इफ आई शो यू, इसको हम ऐसे रिप्रेजेंट कर सकते हैं, दिस इज अवर टाउ एक्स वाई, दिस इज सिग्मा एक्स, दिस इज अगेन टाउ एक्स वाई, दिस इज अवर सिग्मा वाई, सिमिलरली हेयर टाउ एक्स वाई, सिग्मा एक्स एंड सिग्मा वाई। तो इसको रिप्रेजेंट करने के लिए आपको कन्वेंशन याद रखो मोर सर्कल की, मोर सर्कल की कन्वेंशन याद रखो। मोर सर्कल की कन्वेंशन क्या है, मोर सर्कल की कन्वेंशन क्या है, स्ट्रेस, टेंसाइल स्ट्रेस इज टेकन एज पॉजिटिव, टेंसाइल स्ट्रेस टेकन एज पॉजिटिव, एंड शेयर इन एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन इज टेकन एज नेगेटिव। दैट इज शेयर इन एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन, इफ वी सी दिस पॉइंट कोऑर्डिनेट वन, इफ दिस इज आवर कोऑर्डिनेट वन, देन इट्स वैल्यूज विल बी सिग्मा एक्स माइनस टाओ एक्स वाई, सिग्मा एक्स एंड टाओ एक्स वाई। हेयर इफ दिस इज कोऑर्डिनेट टू, देन इट्स वैल्यू विल बी सिग्मा एक्स वाई इंटू टाओ एक्स वाई, बिकॉज सिग्मा वाई आपका टेंसाइल है और टाओ एक्स वाई आपका क्लॉकवाइज डायरेक्शन में। तो ये आपकी साइन कन्वेंशन है जो मोर सर्कल में यूज करते हैं। तो इसकी हेल्प से विद द हेल्प ऑफ पॉइंट वन एंड टू, विद द हेल्प ऑफ पॉइंट वन एंड टू वी ड्रॉ सर्कल। इफ दिस इज अवर कोऑर्डिनेट वन एंड इफ दिस इज अवर कोऑर्डिनेट टू, वी ज्वाइन दिस पॉइंट्स एंड विद टेकिंग सेंटर एट दिस पॉइंट वी ड्रॉ अ सर्कल, वी ड्रॉ अ सर्कल विच। नाउ इफ यू वॉन्ट टू कैलकुलेट द वैल्यू ऑफ प्रिंसिपल स्ट्रेस, वी कैन फाइंड आउट दिस एंगल, वी कैन फाइंड आउट दिस एंगल थीटा, एंड हाफ ऑफ दिस एंगल, एंड हाफ ऑफ दिस एंगल विल बी एंगल ऑन एक्चुअल प्लेन ओवर विच यू विल फाइंड आउट योर प्रिंसिपल स्ट्रेस, जहां पर आपको प्रिंसिपल स्ट्रेस की वैल्यू मिलेगी। तो ये था हमारे पास इसका बेसिक्स जो आज हम करेंगे। तो शुरू करते हैं आज का फर्स्ट क्वेश्चन, आज का फर्स्ट क्वेश्चन शुरू करते हैं हम। आज का हमारा फर्स्ट क्वेश्चन, आज का हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, इफ यू हैव गिवन, इफ यू हैव गिवन अ ब्लॉक हैविंग स्ट्रेसेस सिग्मा एक्स एंड सिग्मा वाई, इफ यू हैव गिवन अ ब्लॉक हैविंग स्ट्रेसेस सिग्मा एक्स एंड सिग्मा वाई, एंड शियर स्ट्रेस इज ऑल्सो गिवन टू यू टाओ एक्स वाई, टाओ एक्स वाई, नाउ यू हैव गिवन वन ऑफ द प्रिंसिपल स्ट्रेस इज जीरो, वन ऑफ प्रिंसिपल स्ट्रेस इज जीरो, वन ऑफ प्रिंसिपल स्ट्रेस इज जीरो, फाइंड द वैल्यू ऑफ टाउ एक्स वाई, फाइंड टाउ एक्स वाई, आपको टाउ एक्स वाई की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। तो ये है आज हमारा फर्स्ट क्वेश्चन।
कीजिए। बड़ा आसान क्वेश्चन है, ऑप्शन दे देता हूं मैं आपको। इसका आंसर आएगा रूट सिग्मा एक्स माइनस सिग्मा वाई, बी रूट सिग्मा एक्स बाय सिग्मा वाई, सी रूट सिग्मा एक्स इंटू सिग्मा वाई, और डी रूट सिग्मा एक्स प्लस सिग्मा वाई। सिग्मा एक्स प्लस सिग्मा वाई ट्राई कीजिए, बड़ा इजी क्वेश्चन है वैसे। ये आपको 2 टाइम्स पूछा गया है प्रीवियस ईयर में, 2 बार आपसे पूछा गया है। यदि इसका सॉल्यूशन देखे अब तो आपको बोला गया है वन ऑफ द प्रिंसिपल स्ट्रेस इज जीरो, वन ऑफ द प्रिंसिपल स्ट्रेस इज जीरो, तो इसका मतलब क्या होगा, आपको माइनर स्ट्रेस जीरो मिलेगा यदि हम प्रिंसिपल स्ट्रेस का फॉर्मूला लिखें, दैट इज सिग्मा वन और टू स्लैश सिग्मा एक्स प्लस सिग्मा वाई बाई टू प्लस माइनस सिग्मा एक्स माइनस सिग्मा वाई बाई टू होल स्क्वेयर प्लस टाउ एक्स वाई होल स्क्वेयर अंडर रूट। दिस इज अवर फॉर्मूला फॉर प्रिंसिपल स्ट्रेस, बट हेयर वी हैव गिवन प्रिंसिपल स्ट्रेस इज जीरो, वन ऑफ द प्रिंसिपल स्ट्रेस, देन दिस मस्ट बी नेगेटिव साइन हेयर, दिस मस्ट बी नेगेटिव साइन, एंड इफ दिस वैल्यू इज गिवन टू अस एज जीरो, सो इट मीन्स सिग्मा एक्स प्लस सिग्मा वाई बाई टू इज इक्वल टू रूट ऑफ सिग्मा एक्स माइनस सिग्मा वाई बाई टू होल स्क्वेयर प्लस टाउ एक्स वाई स्क्वेयर। तो आप इसको सॉल्व करोगे तो आपको मिलेगा सिग्मा एक्स प्लस सिग्मा वाई बाई टू होल स्क्वेयर इक्वल टू सिग्मा एक्स माइनस सिग्मा वाई बाई टू होल स्क्वेयर प्लस टाउ एक्स वाई स्क्वेयर। इसको यदि फर्दर सोल्व करूं मैं तो आपको पता है ये वाला पार्ट इससे कैंसिल हो जाएगा, एक्सेप्ट सिग्मा एक्स इंटू सिग्मा वाई, एंड सिमिलरली हेयर माइनस सिग्मा एक्स इंटू सिग्मा वाई को छोड़ के आपके पास ये वाला पार्ट कैंसिल हो जाएगा। तो यहाँ पर जब आप इसको एक्सचेंज करोगे आपके पास मिलेगा, इसको जब सोल्व करोगे आप मिलेगा सिग्मा एक्स स्क्वेयर प्लस सिग्मा वाई स्क्वेयर प्लस प्लस टू टाओ टू सिग्मा एक्स सिग्मा वाई डिवाइड बाई फोर। सिमिलरली उधर आपको मिलेगा, तो आपको ये जब यूज करोगे तो आपको ये, लेट मी राइट हेयर ऑल्सो, इसको सोल्व करने के बाद आपको मिलेगा टाओ एक्स वाई इक्वल्स टू रूट टाइम्स ऑफ रूट टाइम्स ऑफ सिग्मा एक्स इंटू सिग्मा वाई। यदि आप इसका आंसर चेक करोगे तो आपको आंसर इसका सी मिलेगा, यदि आप इसको सोल्व करोगे तो इसका आंसर सी मिलेगा। आप इसको वैसे भी देख सकते हो, यदि ये इक्वल्स होंगे, इफ दिस टू आर इक्वल्स देन हेयर वी लेफ्ट विद माइनस टू सिग्मा एक्स एंड सिग्मा वाई, देयर इफ वी डू अ स्क्वेयर वी लेफ्ट विद प्लस टू सिग्मा एक्स सिग्मा वाई, एंड हेयर वी हैव ऑल्सो टू, हेयर वी हैव ऑल्सो टू, एंड दिस टू विल कैंसल आउट ईच अदर वेन यू टेक आउट देम फ्रॉम अंडर रूट, सो दिस विल गिव जस्ट द वैल्यू ऑफ सिग्मा एक्स एंड टू सिग्मा वाई। सो दिस वॉज अवर फर्स्ट क्वेश्चन, दिस वॉज अवर फर्स्ट क्वेश्चन। अब बात करते हैं हम अपने सेकंड क्वेश्चन की, सेकंड क्वेश्चन की बात करते हैं अब हम। ये आपका स्टेटमेंट वाइज क्वेश्चन है, आपको बोला गया है इफ यू हैव अ मोर सर्कल, इफ यू हैव अ मोर सर्कल, इफ यू हैव गिवन अ मोर सर्कल इट हेल्प्स इन डिटरमाइनिंग, मोर सर्कल हेल्प्स इन डिटरमाइनिंग, इट हेल्प्स इन डिटरमाइनिंग, यू हैव टू चूज द ऑप्शंस गिवन टू यू। फर्स्ट ऑप्शन इज, आपको पहला ऑप्शन जो गिवन है नॉर्मल स्ट्रेस ऑन वन प्लेन, इट हेल्प्स यू टू फाइंड आउट नॉर्मल स्ट्रेस ऑन वन प्लेन, नॉर्मल स्ट्रेस ऑन वन प्लेन। सेकेंड ऑप्शन इज गिवन टू यू, इट हेल्प्स टू फाइंड, इट हेल्प्स टू फाइंड नॉर्मल एंड टेंजेंशियल स्ट्रेस, नॉर्मल एंड टेंजेंशियल स्ट्रेस ऑन टू प्लेन, नॉर्मल एंड टेंजेंशियल स्ट्रेस ऑन टू प्लेन, ऑन टू प्लेन। आप इसके हेल्प से ये फाइंड आउट कर सकते हो, या फिर प्रिंसिपल स्ट्रेस, प्रिंसिपल स्ट्रेस इन इन
principal stress in all direction in all directions. And fourth option is, and your fourth option is inclination of principal plane. तो आपको चूज करना है विद द हेल्प ऑफ मोर सर्कल. वी कैन फाइंड आउट विच ऑफ दिस पैरामीटर्स. हम कौन से पैरामीटर फाइंड आउट कर सकते हैं, तो ट्राई कीजिए. यदि हम अपने फर्स्ट ऑप्शन की बात करें, नॉर्मल स्ट्रेस ऑन वन प्लेन, वी नो दैट वी कैन कैलकुलेट नॉर्मल स्ट्रेस ऑन वन प्लेन. If you have given, this block, and values are given to you, and you can draw more circle from here. If you draw more circle from here, if this is more circle, assuming this is our sigma 2 and this is our sigma 1 value, then from here we can, find out the both normal stress on one plane. We can find out normal stress on any plane we want to. हम normal stress किसी भी plane के ऊपर निकाल सकते हैं. तो this is our correct option. क्या हम normal and tangential stress on two planes? Yes. हम यहाँ पर भी निकाल पा रहे हैं और यहाँ पर भी निकाल पा रहे हैं. तो we can calculate normal stress and tangential stress on two plane. Principal stresses in all direction. क्या हम principal stresses निकाल सकते हैं all direction में? Yes, that we can also do. आप rotation दोगे इस surface को, if you give theta rotation and here 2 theta, then you can able to calculate principal stresses in all direction. In all direction का मतलब क्या है? In all direction मतलब your x, y और z coordinates, then we can calculate principal stresses. That is also true. Inclination of principal planes, obviously we can do so. So all the options are correct. Now similar to that, we have one more question in mind. More strain circle can be drawn. This question is, more strain circle can be drawn, for a, किस चीज के लिए हम मोर स्ट्रेन सर्कल ड्रॉ कर सकते हैं? फॉर प्लेन स्ट्रेस कंडीशन, सेकेंडली इफ स्ट्रेन्स इन थ्री डायरेक्शंस आर नोन, and third point is if strains in two mutually perpendicular planes are known. If strains in two mutually perpendicular planes are known, तो आप किस केसेस के अंदर आप मोर स्ट्रेन सर्कल ड्रॉ कर सकते हैं? तो ट्राई कीजिए इस क्वेश्चन को, और इससे कोरिलेट करेंगे तो आपको आंसर मिल भी जाएगा. लेकिन यहां पर ध्यान रखना है, यहां पर गिवन आपको फॉर प्लेन स्ट्रेस कंडीशन, नॉट प्लेन स्ट्रेन कंडीशन. प्लेन स्ट्रेन कंडीशन आपको नहीं गिवन है, स्ट्रेस कंडीशन गिवन है. तो आपको पता है प्लेन स्ट्रेन कंडीशन और प्लेन स्ट्रेस कंडीशन सेम नहीं होती है. सो यू कैन नॉट ड्रॉ फॉर दिस पॉइंट फॉर ए. If strain in three direction are known, yes, we can draw this. इसका मतलब आपको strain rosette given है. आपका इसका मतलब क्या होता है? Strain rosette आपकी assembly होती है जिसकी help से आप stresses निकालते हैं. ये आपका ऐसे parameter रहता है strain rosette का. If this is our rosette, इसको बोलते हैं rosette. ये हमारे पास रोजेट होता है जिसकी हेल्प से हम स्ट्रेन कैलकुलेशन करते हैं. आप थ्री स्ट्रेन रोजेट की हेल्प से आप तीन पैरामीटर निकालते हैं. दैट इज एप्सिलॉन एक्स, एप्सिलॉन वाई एंड गामा एक्स वाई.
गामा एक्स वाई। यदि आपके पास तीन नोन्स हैं और तीन अननोन्स हैं तो आप इजिली कैलकुलेट कर सकते हैं। इनके बीच का जो रिलेशन होता है वो होता है आपके पास एप्सिलॉन 45 डिग्री इक्वल्स टू एप्सिलॉन एक्स प्लस एप्सिलॉन वाई माइनस सॉरी गामा गामा 45 डिग्री आप लिख सकते हो गामा डायरेक्टली माइनस टू टाइम्स ऑफ एप्सिलॉन 45। ये आपको पास क्वेश्चन पूछा जा सकता है, आपको ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है हाउ टू कैलकुलेट द वैल्यू ऑफ गामा एक्स वाई। तो आपके पास ये डायरेक्ट फॉर्मूला होता है जिस जो हम कहाँ से एनालिटिकल मेथड से डिराइव भी कर सकते हैं, तो आपको ये भी याद रखना है। सो वी कैन सी इफ स्ट्रेन इन एनी डायरेक्शन आर नॉट वी कैन फाइंड आउट द मोस्ट स्ट्रेन सर्कल। सिमिलरली इफ स्ट्रेन इन टू म्यूचुअली परपेंडिकुलर प्लेन्स आर नॉट देन ऑल्सो वी कैन फाइंड आउट द मोस्ट सर्कल। सो इट्स आंसर विल बी बी एंड सी। Here we have all of the above. So this is our second question. So this was our second question. ये हमारा second question complete हुआ। अब हम देखेंगे अपना third question. Now we will see our third question. In third question you have given. In third question, you have given a block in which you have given a tensile stress of 200 MPa and compressive stress of 200 MPa. Tensile stress of 200 MPa and compressive stress of 200 MPa. Now you have been asked about the normal stress on inclined plane. You have been asked normal stress on inclined plane that is at an angle of 45 degree. If this is point A, B, C and D, then you have to answer what will be the normal stress on inclined plane BD. On inclined plane BD, your options are 200 MPa, second 200 root 2 times of MPa, 200 root 2 times of MPa. Third one is 0 MPa, or D is 100 MPa. Easy question है काफी, solve कीजिए। तो ये आप यदि इसको देखोगे, यदि इसका stress circle आप बनाओगे, तो आपको वो कुछ ऐसा मिलेगा। आपको क्या point, यदि इसको मैं 1 बोलूं, तो आपको मिलेगा 200 and 0. Similarly here also you will get minus 200 and 0. If I plot point 1 that is 200 and 0 and similarly plot point B minus 200 and 0 and make a circle here, then at an angle of 45 degree here this is angle 45 degree from the this is known as stress normal to principal plane. This coordinate is known as stress normal to principal plane, and we know this is our principal plane and the stress normal to is 200 MPa. Now if we want to calculate the stress corresponding to 45 degree of principal plane or 45 degree to the normal stress, then we have to move this point from here 45 degree and here 90 degree, then normal stress at this point will be 0 and shear stress will be 200 MPa, because this is the radius of the circle. So this will be your 0 and 200 MPa. So your answer will be 0 because normal stress value is 0. If somebody asks you Find tangential stress, then your answer will be 200 MPa. आपसे क्वेश्चन पूछा भी गया है, find angle of inclination at which normal stress is 0. तो आपका angle of inclination will be 45 degree. This will be 45 degree. तो आपके तीन क्वेश्चन यहाँ से कवर हो जाते हैं जो यूजली पूछे गए हैं प्रीवियस ईयर में. तो ये था हमारा थर्ड क्वेश्चन। दिस इज अवर थर्ड क्वेश्चन।
अब सिमिलरली एक क्वेश्चन है हाइड्रोस्टेटिक से, मतलब कि आपके पास लोड जो है सेम लग रहे हैं. लेट मी शो यू. इफ यू हैव, दिस इज योर फोर्थ क्वेश्चन. यू हैव गिवन अ स्ट्रेस ब्लॉक एंड हेयर यू हैव गिवन वैल्यू सिग्मा, डेट से 100 MPa. डेट से 100 MPa. हेयर इज ऑल्सो सिग्मा वाई, डेट इज ऑल्सो 100 MPa. दिस इज सिग्मा एक्स, these are also 100 MPa. now you have been asked what is the radius of Mohr circle. aapko batana hai radius of Mohr circle. what is the radius of Mohr circle, radius of Mohr circle. aur aapka isi se related dusra question hai, find normal stress on oblique plane having theta equals to stress on oblique plane having theta equals to 30 degree, having theta value equals to 30 degree. तो आपको यहाँ पर दो क्वेश्चंस मिलते हैं यूजुअली, तो आपको ये वैल्यू बतानी है, सॉल्व कीजिए. यदि आप देखोगे मोर सर्कल पॉइंट ऑफ व्यू, तो दिस इज अवर वन कोऑर्डिनेट सिग्मा एक्स इज 0, 100 and 0. Here we have also 100 and 0. If we plot it in Mohr circle, if this is our 100 and sigma y will be 0 here. So now if you draw a Mohr circle, you cannot draw Mohr circle from point, because this is your also 1 and this is your also second coordinate. You cannot draw circle here. So radius of Mohr circle will be 0. And find normal stress on oblique plane. On every plane, your normal stress will be 100 MPa. Your normal stress will be 100 MPa. तो इसका आंसर क्या होगा आपके पास? 100 MPa. तो ये क्वेश्चन आपसे बहुत पूछा गया है, ये क्वेश्चन भी काफी बार आपसे पूछा गया है. अब हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करेंगे. ये अराउंड 5 to 6 टाइम क्वेश्चन पूछा गया आपसे प्रीवियस ईयर में, विद इन 5 to 6 ईयर ऑल्सो. Every year this question is being asked in different manner. आपको language change करके ये question आपको बार बार मिलेगा. तो ये था हमारा fourth question. And now we will going to see our fifth question. In our fifth question, what is usually given? You have given this. Consider it a mild steel block or any block, mild steel rod. You have given a tensile stress of या tensile force of say 700 newton. आपको tensile force given है 700 newton का, and you also know this area. If I show you its 3D figure, so this is given to you, a force of 700 newton and area of cross section is also given. Assuming let's say 100 millimeter square, you have to tell the normal stress, find normal stress on plane having theta equals to 45 degree, on plane having theta equals to 45 degree. तो आपसे क्वेश्चन अगेन एंड अगेन पूछा जाएगा. नॉर्मल स्ट्रेस दैट इज फर्स्ट पार्ट, एंड फाइंड टेंजेंशियल स्ट्रेस दैट इज अवर शियर स्ट्रेस आल्सो ऑन दिस प्लेन हैविंग थीटा इक्वल्स टू 45 डिग्री. तो कैलकुलेट कीजिए आप डायरेक्टली इसको एनालिटिकल मेथड से या फॉर्मूले से आप डायरेक्टली कर सकते हो, या फिर आप मोर सर्कल से. तो यदि आप इसको सोल्व करने जाओगे तो आपको पता है स्ट्रेस की वैल्यू क्या होती है, फोर्स पॉन एरिया. तो आपको मिलेगी 7 MPa, 7 न्यूटन पर मिलीमीटर स्क्वायर. तो आपको मिली 7 MPa. नाउ इफ आई शो यू दिस ब्लॉक हेयर, इफ दिस इज 7 MPa एक्टिंग ऑन इट, 7 MPa एक्टिंग ऑन दिस पर्टिकुलर प्लेन. नाउ यू हैव टू टेल द स्ट्रेस एट 45 डिग्री प्लेन, दैट इज नॉर्मल स्ट्रेस एंड द शियर स्ट्रेस.
नॉर्मल स्ट्रेस एंड द शेयर स्ट्रेस। तो यदि आप इसका मोर सर्कल ड्रॉ करोगे, मोर सर्कल ड्रॉ करोगे तो आपको ये ऐसे मिलेगा। यू हैव कोऑर्डिनेट वन हुज वैल्यूज आर 7 एंड 0, हियर यू हैव 0 एंड 0। इफ यू प्लॉट दिस पॉइंट्स, दिस बोथ पॉइंट्स, यू विल गेट दिस मोर सर्कल एंड दिस इज योर सेंटर हैविंग 3.5 एमपी एंड दिस इज योर 7 एंड 0। नाउ यू हैव टू टेल एट 45 डिग्री, देन दिस विल बी योर 90 डिग्री हेयर, बिकॉज 45 डिग्री इन एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन, हेयर विल इक्वल टू 90 डिग्री। सो हेयर नॉर्मल स्ट्रेस वैल्यू विल बी इक्वल टू 3.5 एंड शेयर स्ट्रेस वैल्यू ऑल्सो इक्वल टू 3.5। हेयर नॉर्मल स्ट्रेस वैल्यू इक्वल टू 3.5 एंड शेयर स्ट्रेस वैल्यू इक्वल टू 3.5। तो आप दोनों वैल्यू आप इजिली यहाँ पर बता सकते हो, नॉर्मल स्ट्रेस की भी और शेयर स्ट्रेस की भी। तो ये क्वेश्चन कम से कम अराउंड 10 टाइम्स पूछा गया है आपको, 10 टाइम्स ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया है अलग अलग मैनर में। ऐसे ही कभी आपको फिगर्स चेंज कर दी गई हैं, कभी फोर्स दिया हुआ है यहाँ पे, कभी स्ट्रेसेस दिए हुए हैं डायरेक्टली। तो आपको ये क्वेश्चन रिपीटेटिवली पूछा गया है, आपको इंक्लाइंड प्लेन भी गिवन, इंक्लाइंड प्लेन भी दिया हुआ है लाइक दिस समथिंग, आपको इंक्लाइंड प्लेन भी दिया रहता है कभी कभी, इंक्लाइंड प्लेन भी दिया रहता है। तो उस केस में जो एरिया लोगे आप, शॉर्टेस्ट एरिया लेते हो आप, ये जो एरिया होता है क्रॉस सेक्शनल एरिया जो होता है, ये शॉर्टेस्ट एरिया होता है, मिनिमम एरिया, दिस इज अवर मिनिमम एरिया, आपसे भी क्वेश्चन पूछा गया है। तो इस केस में आप यदि इसका ब्लॉक काटोगे तो जो एरिया यहाँ पर मिलेगा आपको, दिस मिनिमम एरिया यू शुड टेक, ना कि आपको मैक्सिमम एरिया यूज करना है। तो वहां से आप डायरेक्टली स्ट्रेस निकालिए और उसके बाद क्वेश्चन सॉल्व कीजिए। सो दिस वाज ओवर फिफ्थ क्वेश्चन। ये अराउंड 10 टाइम्स क्वेश्चन पूछा गया आपसे, 10 के करीब 10 बार ये क्वेश्चन पूछा गया प्रीवियस ईयर में, बोथ इन गेट, गेट में आपको ये 2-3 बार मिलेगा और आईएएस में आपको अराउंड 8 टाइम्स आपको ये क्वेश्चन मिलेगा। तो ये क्वेश्चन बहुत पॉपुलर क्वेश्चन है, तो यू शुड अंडरस्टैंड दिस क्वेश्चन। नाउ moving toward our sixth question, we have given a block over which stresses are given, a compressive stress of 60 MPa and tensile stress of 100 MPa. You have to tell the tangential stress, you have to tell find the tangential stress at theta equals to 30 degree, at theta equals to 30 degree, आपको 30 degree के ऊपर tangential stress बताना है, 30 degree to this, 30 degree to this particular point, आपको यहाँ पर ये तो हो गया आपका सिग्मा की वैल्यू। इफ आई शो यू दिस सेक्शन लाइक दैट एंड टेंजेंशियल स्ट्रेस विल बी योर दिस, सो यू हैव टू टेल बोथ टेंजेंशियल स्ट्रेस और शेयर स्ट्रेस और सिंपली द टेंजेंशियल स्ट्रेस, ये क्वेश्चन यूजुअली पूछा जाता है। तो आप कैसे करोगे, आपको टाउ एक्स डैश वाई डैश की वैल्यू पता होनी चाहिए, दैट इज गिवन एज -σx - σy/2 sin 2θ प्लस टाउ एक्स वाई cos 2 थीटा। यूजली ये आपको वैल्यू दी नहीं होती, जैसे इसमें प्रिंसिपल प्लेन्स गिवन है तो tau xy की वैल्यू है 0 है, क्योंकि प्रिंसिपल प्लेन्स पे आपके पास शेयर स्ट्रेस की वैल्यू 0 होती है। तो आपको डायरेक्टली इस फर्स्ट जो आपके पास कंपोनेंट है उससे आंसर मिल जाएगा। तो आपको ये सिग्मा x की वैल्यू कितनी है आपके पास 100 MPa एंड सिग्मा y की वैल्यू आपको 60 MPa, डेट इज ऑल्सो इन कॉम्प्रेशन, तो वो आपकी -60 MPa डिवाइड बाई 2 एंड साइन 2 थीटा, डेट इज 2 टाइम्स ऑफ 30 डिग्री, बिकॉज थीटा इज ऑल्सो इन एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन। दिस विल प्रोवाइड अस -80 टाइम्स ऑफ साइन 60 एंड -40 इंटू रूट थ्री। तो दिस विल बी योर आंसर, ये आपका इसका आंसर होगा tau x dash y dash प्लेन के ऊपर
जो आपको टेंजेंशियल स्ट्रेस निकालना था। ये क्वेश्चन भी काफी बार पूछा गया है टेंजेंशियल स्ट्रेस का, तो आई वुड सजेस्ट यू टू डू सिमिलर क्वेश्चंस रिलेटेड टू दिस टॉपिक, एंड इट इज वेरी इंपॉर्टेंट ऑल्सो, इट इज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट। यूजुअली बात करें यदि शियर स्ट्रेस से, स्ट्रेस ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ स्ट्रेस एंड स्ट्रेन से, यू विल फाइंड आउट दैट मोस्ट ऑफ दीज क्वेश्चंस आर रिपीटेटिव इन नेचर। आपको दिखेंगे एक ही क्वेश्चन को बार बार पूछा जा रहा है पेपर में, तो आप बड़े इजली इस टॉपिक से क्वेश्चंस को अटेम्प्ट कर सकते हो इफ यू हैव अ स्मॉल प्रैक्टिस। आपने यदि थोड़ी बहुत भी प्रैक्टिस कर रखी है तो यू कैन यूज इजली अटेम्प्ट ऑल दिस क्वेश्चन। तो ये था हमारा सिक्स क्वेश्चन। अब हम सेवन्थ क्वेश्चन की बात करेंगे। सेवन्थ क्वेश्चन की, सेवन्थ क्वेश्चन देखते हैं अब। वन क्वेश्चन इज दिस, यू हैव गिवन दिस स्ट्रेस ब्लॉक अगेन, स्ट्रेस ब्लॉक इज गिवन टू यू एंड यू हैव गिवन ऑल दिस वैल्यू सिग्मा एक्स सिग्मा वाई टाउ एक्स वाई एंड टाउ एक्स एंड टाउ एक्स वाई एंड सिग्मा एक्स एंड सिग्मा वाई। इफ दिस इज सिग्मा एक्स दिस इज टाउ एक्स वाई एंड दिस सिग्मा वाई दिस इज ऑल्सो टाउ एक्स वाई। नाउ यू हैव गिवन सिग्मा एक्स इक्वल्स टू 5 MPa एंड सिग्मा वाई इक्वल्स टू 10 MPa। नाउ ऑन अ सर्टेन प्लेन एट सर्टेन एंगल, लेट से थीटा, यू हैव गिवन अ नॉर्मल स्ट्रेस, यू हैव गिवन अ नॉर्मल स्ट्रेस सिग्मा एंड दैट इज इक्वल्स टू से -4 MPa, यू हैव बीन आस्क्ड व्हाट इज द नॉर्मल स्ट्रेस ऑन अदर प्लेन। मतलब आपको जो नॉर्मल स्ट्रेस मिलेगा इस प्लेन पर, आपको बोल दिया गया है सिग्मा एन की वैल्यू। अब आपसे पूछी जा रही है नॉर्मल स्ट्रेस ऑन, इफ दिस इज एक्स से एक्स डैश एंड दिस इज वाई डैश, तो आपको एक्स डैश के ऊपर वैल्यू गिवन है -4 MPa, यू हैव टू टेल सिग्मा एन वाई डैश, आपको वाई डैश की वैल्यू बतानी है। तो आप डायरेक्टली एक चीज याद रखिए, द सम ऑफ नॉर्मल स्ट्रेसेस, सम ऑफ नॉर्मल स्ट्रेसेस बिफोर ट्रांसफॉर्मेशन एंड आफ्टर द ट्रांसफॉर्मेशन विल रिमेन सेम, बिफोर एंड आफ्टर द ट्रांसफॉर्मेशन विल रिमेन सेम। मतलब क्या हुआ, सिग्मा एक्स प्लस सिग्मा वाई विल बी कॉन्स्टेंट, दिस विल बी कॉन्स्टेंट। मतलब क्या हुआ, 5 प्लस 10 इक्वल्स टू -4 प्लस सिग्मा सिग्मा एन वाई डैश। तो आप यहां से डायरेक्टली अपने वाई डैश की वैल्यू कैलकुलेट कर सकते हो, तो वो आएगी आपके पास 19 MPa, 19 MPa। यदि आप देखोगे इसमें आपको टाउ एक्स वाई का कोई यूज नहीं है, टाउ एक्स वाई को कोई यूज नहीं है, आप डायरेक्टली सोल्व कर सकते हो इसको विदाउट यूजिंग एनी वैल्यू ऑफ टाउ एक्स वाई। सो दिस विल बी, दिस वाज अवर सेवंथ क्वेश्चन। ये क्वेश्चन आपसे काफी बार पूछा गया है, ये भी बस आपको ये चीज याद रखनी है, सिग्मा एन प्लस सिग्मा एक्स प्लस सिग्मा वाई आपका ही कॉन्स्टेंट रहता है, ये आपकी वैल्यू कॉन्स्टेंट रहती है, आपको ये ध्यान रखना है, जिससे आप ये क्वेश्चन बड़ा इजिली कर पाओगे। हम अपना देखते हैं अब एट्थ क्वेश्चन। एट्थ क्वेश्चन, यू हैव गिवन दिस अगेन, यू हैव गिवन दिस ब्लॉक एंड यू हैव गिवन हेयर टाओ, दिस इज योअर 5 MPa, दिस इज योअर 5 MPa, दिस इज ऑल्सो टाओ, दिस इज ऑल्सो टाओ एंड दिस इज टाओ, 5 MPa दिस, 5 MPa दिस, एंड यू हैव गिवन अ प्रिंसिपल स्ट्रेस, यू हैव गिवन अ प्रिंसिपल स्ट्रेस वैल्यू इक्वल्स टू 10 MPa। प्रिंसिपल स्ट्रेस की वैल्यू आपको 10 MPa गिवन है, मेजर प्रिंसिपल स्ट्रेस की। यू हैव टू फाइंड द वैल्यू ऑफ शियर स्ट्रेस। इस क्वेश्चन को ध्यान से कीजिएगा, यू हैव टू फाइंड द वैल्यू ऑफ शियर स्ट्रेस, यू हैव टू फाइंड द वैल्यू ऑफ शियर स्ट्रेस। तो यदि आप इसका मोर सर्कल बनाओगे तो दिस इज योर 0.1, इट्स कोऑर्डिनेट विल बी 5 एंड टाउ, दिस इज योर पॉजिटिव इन मोर सर्कल बिकॉज दिस इज इन क्लॉकवाइज डायरेक्शन एंड दिस विल बी 5 टाइम्स ऑफ माइनस टाउ। सो इफ दिस इज कोऑर्डिनेट 5 एंड दिस इज समवेयर टाउ एंड हेयर ऑल्सो, इफ दिस इज वाई दैट इज
tau and this is sigma, sigma normal stress. Then our first point is 5 and tau, this is here, and second is 5 and tau, this is here. Now if we combine this and draw a circle here, this is what we get, but we have given sigma 1 equals to 10 MPa. Then if this is radius, this is 5 MPa, we know this radius is 5, then this is our 10 MPa, then this must be point our 0, that is minor principal stress will be 0 MPa. You have been asked the value of shear stress. Aapko shear stress ki value batani thi, so your shear stress value is 5 MPa. So tau ki value yahan par kya hogi? 5 MPa. Tau ki value kya hogi? 5 MPa. Directly aap more circle se aap isko solve kar sakte ho. तो ये था हमारा 8th क्वेश्चन. अच्छा क्वेश्चन है ये, गेट में पूछा गया है. अब हम बात करते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की, दैट इज आवर 9th क्वेश्चन. नाइन्थ क्वेश्चन जो हमें गिवन है, नाइन्थ क्वेश्चन में हमें ये ट्रायंगल गिवन है. दिस इज द ट्रायंगल गिवन एंड this is A point, this is B, and this C. AB is 4 meter, BC is 3 meter, and AC is 5 meter. Now you have given this value sigma and this value tau. You have given sigma equals to 120 MPa, and tau equals to 70 MPa. Tau equals to 70 MPa. You have to find the value of sigma x and sigma y. If this is your sigma y and if this is your sigma x, you have to find sigma x and sigma y. ये आपका question given है, तो solve कीजिए इसको. आपको sigma x और sigma y की value बतानी है. आपको sides given है और आपको सिग्मा की वैल्यू गिवन है इंक्लाइन सरफेस पे और सिग्मा वाई की वैल्यू गिवन है और बाकी कोऑर्डिनेट्स गिवन है. आप इस क्वेश्चन को इजीली कर सकते हो. यदि मैं बताऊं, यदि ऑप्शंस देता हूं आपको इसके, इस क्वेश्चंस के ऑप्शन देता हूं, योर ऑप्शंस आर 67.5 एंड 213.3. योर सेकेंड ऑप्शन इज 54 and 128. Third is 16 and 138. And D, none of the above. तो आप इसको try कीजिए, निकालिए. इस question को आप directly कैसे कर सकते हो? Summation of forces in x direction को 0 कर दो और y direction को 0 कर दो. आपको stresses given है. स्ट्रेस को यदि फोर्स बनाना है तो आप उसके साथ एरिया मल्टीप्लाई कीजिए. एज्यूम कीजिए इसके इनसाइड आपको यूनिट एरिया. इफ यू कंसीडर यूनिट एरिया इनसाइड द ब्लैक बोर्ड, इनसाइड द व्हाइट बोर्ड, लेट लेंथ इक्वल्स टू 1 मीटर इनसाइड द ब्लैक बोर्ड. तो आपको यदि स्ट्रेस या फोर्स बनाना है तो इस डायरेक्शन में फोर्स इन एक्स डायरेक्शन विल बी 0, समेशन ऑफ फोर्स, एंड समेशन ऑफ फोर्स इन y direction will also 0. तो x direction में यदि आप component लोगे sigma का, if this is theta, then you can say on this plane this is perpendicular and on this plane this is perpendicular. From the property of perpendicular planes, this is also theta. Then this will be sigma sine theta into 5 into 1 unit meter inside. तो ये आपका क्या हो गया? फोर्स हो गया एक्स डायरेक्शन में. सिमिलरली आप टाउ को भी ऐसे लिख लीजिए, माइनस टाउ इनटू 5 इनटू, और क्योंकि ये आपका इस डायरेक्शन में चाहिए तो ये आपका थीटा बनेगा. दिस विल बी इनटू कोस थीटा, दैट इज इक्वल्स टू, क्योंकि ये आपका इस डायरेक्शन में है, हमने इस डायरेक्शन में किया, इस डायरेक्शन में किया, तो नेट इक्वल करेंगे तो सिग्मा एक्स इंटू फोर. तो आपके पास एक इक्वेशन मिलगी. आप इससे cos थीटा और sin थीटा की वैल्यू डायरेक्टली निकाल सकते हो.
तो कोस थीटा की वैल्यू आएगी आपके पास 3/5 एंड साइन थीटा की 4/5। तो आप इसमें पुट करेंगे तो आपके पास क्या क्या अननोन है, आपको सिग्मा भी गिवन है, टाउ भी गिवन है, कोस थीटा साइन थीटा सब गिवन है। तो आप यहाँ से सिग्मा की वैल्यू इन एक्स डायरेक्शन निकाल सकते हो। सिमिलरली आप वाई डायरेक्शन में भी इक्वेशन लिख सकते हो, सिग्मा इंटू कोस थीटा इंटू 5 इंटू 1 सिग्मा इंटू कोस थीटा आप करोगे तो वर्टिकल डायरेक्शन में मिलेगा आपको, इंटू 5 इंटू 1 प्लस में टाओ इंटू साइन थीटा इंटू 5 इक्वल टू सिग्मा वाई इंटू थ्री। तो आप इसको भी सोल्व करोगे तो आपको सिग्मा वाई की वैल्यू मिल जाएगी। यूजुअली आपको यदि सिग्मा एक्स सोल्व कर दोगे तो आप देखोगे डायरेक्टली आपको ये आंसर मिल जाएगा इसका, सिग्मा एक्स की वैल्यू 67.5 आपकी सोल्व करके आएगी। तो ये था हमारा आज का 9th क्वेश्चन। तो आई होप ये आपको समझ में आया होगा। इस वैसे आप इसको बहुत जल्दी कर सकते हो, अदरवाइज इसको आप ट्रांसफॉर्मेशन से भी कर सकते हो, मोर सर्कल से भी कर सकते हो। इस क्वेश्चन को करने के बहुत मेथड हैं, लेकिन इस मेथड से आप बहुत जल्दी इसको कर सकते हो, इस क्वेश्चन को इस मेथड से आप बहुत जल्दी कर सकते हो। पेपर में आपके पास इतना टाइम नहीं होगा, आप ट्रांसफॉर्मेशन यूज करो, तो मैं सजेस्ट करूंगा आप इस मेथड से ये क्वेश्चन कीजिए। आज का लास्ट क्वेश्चन देखते हैं, लास्ट बट नॉट द लिस्ट। तो आज का लास्ट क्वेश्चन देखते हैं, हमारा आज का जो लास्ट क्वेश्चन है, यू हैव गिवन अ कैंटिलीवर ऑफ वेट डब्ल्यू एंड दिस इज पॉइंट ए एंड दिस इज पॉइंट बी ऑफ वेट डब्ल्यू। यू हैव टू टेल द मोर सर्कल, फाइंड मोर सर्कल अबोव द न्यूट्रल एक्सिस। आपको मोर सर्कल का डायग्राम बनाना है अबोव द न्यूट्रल एक्सिस। यदि मैं इसको बीम प्रोवाइड करके दिखाऊं तो दिस इज योर न्यूट्रल एक्सिस, इफ दिस इज योर क्रॉस सेक्शन, दिस इज योर क्रॉस सेक्शन एंड दिस इज विड्थ बी और डेप्थ डी, देन यू हैव टू फाइंड आउट द मोर सर्कल अबोव न्यूट्रल एक्सिस। मोर सर्कल अबोव न्यूट्रल एक्सिस दैट मीन्स दिस पॉइंट इसका आपको मोर सर्कल ड्रॉ करना है, क्योंकि आपको यूडीएल गिवन है। तो आप इसको कैसे सोल्व करोगे, यदि मैं बताऊं, मैंने यदि डायरेक्टली बता देता हूं, ऑप्शन नहीं दे रहा, या आप खुद ड्रॉ कीजिए पहले इसको। तो ये आप ब्लॉक निकाल लीजिए जो मैंने दिखाया है इसको। आपको पता है जब कैंटिलीवर होता है वो अपर साइड पे टेंशन शो करता है, बिकॉज ये इस तरीके से बेंड करता है, इस तरीके से बेंड करता है तो ऊपर टेंशन शो करता है। तो सिग्मा टेंसाइल स्ट्रेस आपका इस प्लेन पे आपको देखने को मिलेगा, क्योंकि यहाँ पर W इंटू एल शियर स्ट्रेस है। आप कहीं भी जाओगे तो आपको नेट अपवर्ड शियर देखने को मिलेगा। सो यू हैव दिस अपवर्ड शियर, यू हैव दिस अपवर्ड शियर टाओ वैल्यू। नाउ इफ यू ड्रॉ अ मोर सर्कल कोरस्पॉन्डिंग टू दिस पॉइंट, इफ दिस इज अवर पॉइंट वन एंड दिस इज सिग्मा टी एंड दिस इज टाओ negative tau because it is in clockwise direction and this will be 0 and positive sigma. Now if you draw more circle here the point 1 is sigma t, assume here, and minus tau here. If this is the coordinate and our second coordinate is here 0 and tau, this will be our 0 and tau. Then if you draw a more circle from these two points, we will join these two points and where this bisect, we will draw a circle on the basis of these points, on the basis of these points. So you will get this Mohr circle. तो आपको ऑप्शन में ये Mohr circle चूज करना है। कभी कभी आप कंफ्यूज हो जाते हो और इस Mohr circle को चूज कर सकते हो। तो ध्यान रखना है हमारे पास शियर स्ट्रेस गिवन है तो आपको ये मोर सर्कल नहीं मिलेगा। तो ये था हमारा 10th क्वेश्चन। एक एक्स्ट्रा क्वेश्चन आपके लिए शियर स्ट्रेन से, वो क्वेश्चन है
आपको यूजुअली गामा एक्स वाई बाई टू पूछा जाता है, दैट इज प्रिंसिपल स्ट्रेन ऑल्सो, प्रिंसिपल प्रिंसिपल शियर स्ट्रेन, शियर स्ट्रेन की वैल्यू, शियर स्ट्रेन की वैल्यू। तो ये याद रखना है जो गामा एक्स वाई बाई टू होता है वो होता है आपका एप्सिलॉन एक्स माइनस एप्सिलॉन वाई बाई टू, एप्सिलॉन एक्स माइनस एप्सिलॉन वाई बाई टू। तो गामा एक्स वाई यदि कोई बोलेगा निकालने के लिए तो आपको ये याद रखना है एप्सिलॉन एक्स माइनस एप्सिलॉन वाई होता है, ना कि आपका इसका हाफ। जैसे कि यदि हम टाओ एक्स वाई की बात करें, टाओ एक्स वाई की बात करें तो ये होता है हमारे पास सिग्मा एक्स माइनस सिग्मा वाई बाई टू, जहाँ पे एक्स और वाई आपके प्रिंसिपल स्ट्रेसेस हैं और शेयर स्ट्रेसेस आपको या रेडियस ऑफ सर्कल भी यही होता है आपका पॉइंट, तो आपको रेडियस ये मिलती है, लेकिन यहाँ पर आपको ये मिलती है। इसमें आपसे रेडियस का भी क्वेश्चन पूछा जाता है स्ट्रेन डायग्राम में, और डायमीटर का क्वेश्चन पूछा जाता है, तो आपको वहाँ पर देखना है व्हाट इज दे आस्किंग यू, आइदर दे आर आस्किंग यू रेडियस और डायमीटर ऑफ स्ट्रेन सर्कल, और इफ दे आर आस्किंग इन द स्ट्रेस सर्कल, तो आपको आइडेंटिफाई करना है आपसे पूछा क्या जा रहा है। तो ये हमारे टॉप 10 PYQs फ्रॉम द ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ स्ट्रेस एंड स्ट्रेन। आई होप यू डू एंजॉय दिस लेक्चर एंड ट्राई टू सॉल्व एज मेनी प्रॉब्लम्स एज आई हैव शोन यू, एंड दीज आर रिपीटेटिव इन नेचर, सो आई होप दैट क्वेश्चन विल बी फ्रॉम दीज क्वेश्चन ओनली, यू डू नॉट नीड टू कवर एनी अदर क्वेश्चन। So, best of luck for your preparation. Thank you.